वन। कैसे हो सबके सब? अच्छे हो? घर पे रहते हो ना? बिल्कुल, अभी घर से बाहर निकलना भी नहीं है, क्योंकि बाहर कोरोना घूम रहा है। ठीक है, तो हमें कहाँ रहना है? घर के अंदर। ओके। यस। और क्योंकि हमने काफ़ी दिनों से पढ़ाई नहीं की है, आपकी क्लास, सारी क्लास तो स्टार्ट हो चुकी है, लेकिन आपकी क्लास कहीं ना कहीं वहीं रुकी हुई थी। तो उम्मीद है कि यूकेजी का जो वर्क जाता होगा वो आप लोग ज़रूर करते होंगे, ताकि आपका रिवीजन हो सके, है ना। अभी भी आपको यूकेजी की बहुत सारी चीज़ें नहीं आती होंगी, बट इतने दिन क्लास जो लगातार चला है, अगर आपने उन्हें देखा होगा तो आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी। आ गई है ना? वेरी गुड। तो यहाँ पे हमें क्या करना है? अब हम आज से क्लास वन स्टार्ट करने जा रहे हैं, और आपका सिलेबस इतना ज़्यादा है नहीं, तो सेशन एंड होने से पहले, उससे काफ़ी पहले ही आपका जो सिलेबस है वो ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। वो भी किस सब्जेक्ट से? तो इंग्लिश सब्जेक्ट से। यस, आज अविनाश सर, आपको पता है कि आपके स्कूल में इंग्लिश कौन पढ़ाता है? अविनाश सर ही पढ़ाते हैं। तो मैं आपको आज इंग्लिश पढ़ाऊँगा। ठीक है, और हमारा फर्स्ट पोएम क्या है? व्हाट्स दैट नॉइज। नॉइज मतलब होती है आवाज़। ठीक है, व्हाट्स मतलब क्या, डैट मतलब वह, जानते हैं, वह कैसी आवाज़ है। यानी इसी पे एक गर्ल है जो स्टडी टेबल पे स्टडी कर रही है, और स्टडी करते करते उसे बहुत सारे नॉइज सुनाई देती है। ठीक है, नॉइज दो तरीके के होते हैं, प्लीजेंट, है ना, सुहाना से कह सकते हैं, और मीठा मीठा साउंड से कह सकते हैं, मीठी मीठी आवाज़। और एक अनप्लीजेंट मतलब कर्कश आवाज़ से कह सकते हैं, जो लोग सुनना पसंद नहीं करते हैं। ठीक है तो ट्वीट ट्वीट, हु इज ट्वीटिंग? ट्वीट ट्वीट आवाज़ आता है, एक बर्ड अपने ट्री के ब्रांच पे बैठी रहती है। ठीक है, और चूंकि जो स्टडी टेबल पे वो लड़की स्टडी कर रही है, ये गर्ल स्टडी कर रही है, उसके सामने कूलर पे एक पॉट रखा हुआ है जिसमें फिश है। यानी आप उसे फिश पॉट कह सकते हैं। छोटे छोटे मछलियों को घर में पाला जाता है, आपने देखा भी होगा स्कूल में। तो आपने स्कूल में भी देखा था। तो वही, तो ट्वीट ट्वीट करती है, जब वो बर्ड ट्वीट ट्वीट करती है तो वो, उस गर्ल का पढ़ाई से ध्यान हट जाता है, और वो सोचने लगती है, ये भाई, ये ट्वीट ट्वीट किसने किया, यानी हु इज ट्वीटिंग, ये ट्वीटिंग ट्वीट ट्वीट की आवाज़ कौन निकाल रही है, कौन निकाल रही है? तो इट इज़ नॉट द फिश। फिर जब वो इधर उधर देखती है थोड़ा सा, तो उसे पता चल जाता है कि कौन, किसने नॉइज़ निकाला था। तो वह कहती है, इट इज़ नॉट द फिश, इट इज़ द बर्ड। ओह, फिश तो मेरे सामने, फिश तो आवाज़ निकालते भी नहीं है। ठीक है, तब उसके नज़र अपने विंडो के बाहर एक उसका ट्री है, उसके ब्रांच पे एक जो बैठी हुई बर्ड्स है, उस पे जाता है। तो वो कहती है कि ओह, ये बर्ड का साउंड था, ये बर्ड की नॉइज़ थी। ओके, फिर थोड़ी देर के बाद उसे एक और नॉइज़ सुनाई देता है, वूफ वूफ, हु इज़ बार्किंग। उसे वूफ वूफ की आवाज़ सुनाई देती है। अब आप देखो, सेकंड सीन देख रहे हो ना? ठीक है, उसमें एक क्या है, एक मॉन्की कह सकते हैं, ट्री के ऊपर बैठा हुआ है, और उसी को देखते हुए डॉग जो है वो क्या कर रहा है, बार्क कर रहा है, यानी भौंक रहा है। बार्किंग मीन्स भौंकना। ठीक है, तो देख रहे हो डॉग यहाँ पे उसको, मंकी को देख के, मंकी की तरफ देख करके वूफ वूफ कर रहा है। इट इज़ नॉट, फिर लेकिन पहले उस लड़की को उस ट्री के ऊपर मंकी दिखाई पड़ता है। तो वो फिर बाद में देखती है कि जब वो विंडो के नज़दीक आती है, यानी खिड़की के नज़दीक आती है, तो वो देखती है कि नहीं नहीं नहीं, ये तो मंकी नहीं है, ये क्या है, ये तो कुत्ता है, ये तो डॉग है ना। फिर वहां पे उसे पता चल गया कि ये साउंड भी इसका नहीं, किसी और का है। ओके, नेक्स्ट, आपने बचपन में पढ़ा होगा, यानी प्ले क्लास, नर्सरी क्लास में, एलकेजी में पढ़ा होगा, यूकेजी में पढ़ा होगा, बा बा ब्लैक शिप। तो यहाँ बा का आवाज़ आता है, बा। ठीक है, जैसे बकरी करती है ना, बा। ठीक है तो बा, दैट इज अ वेरी लाउड बा। काफी जोर से बा की आवाज आ रही थी। इज इट द काउ? तो काऊ भी तो ऐसे आवाज ना, तो काऊ मौ, ना, माओ माओ का आवाज निकालती है। ठीक है, लेकिन उसे लगा कहीं ये काऊ तो नहीं। तो फिर वो जब सही से देखती है चीजों को, थर्ड पिक्चर में देखो, तो वो सिप क्या कर रहा है, बा का आवाज निकालते हुए दिखाई दे रहा है। तो फिर जब वो थोड़ा सा और समझने की कोशिश करती है, तो नो, इट इज द सिप। उसे वो क्या दिखता है, वो देखती है कि वो सिप है, ये भेड़ है, ये कोई काऊ नहीं, ये कोई गाय नहीं है। ठीक है,
देखो जेड है, उसको ऐसे पढ़ना है। नाउ व्हाट्स दैट नॉइज। अब रूम में बेचारी परेशान है उस समय से, देख रहे हो ना कि उसको नॉइज ही नॉइज सुनाई दे रहे हैं, पता नहीं इसका दिन कैसा है, अलग अलग तरह के नॉइज सुनाई दे रहे हैं। तो ये याद है ना, जब आप सोते होगे रात में तो कोई ना कोई बगल से इस तरह की आवाज़ निकालता है खराटे की, वही कोई निकाल रहा था घर में। तो पहले उसने बोला ना व्हाट्स दैट नॉइज, अब ये कैसी आवाज़ है। इट इज़ द बर्ड, क्या ये बर्ड, क्या ये चिड़िया है। इट इज़ द डॉग, फिर वो सोचती है क्या ये कोई डॉग है। इट इज़ द शिप, इज इट द शिप, क्या ये कोई शिप है। नो इट इज़ फादर, अरे रे नहीं, ये तो मेरे पापा है। ही इज़ फास्ट asleep, वो काफ़ी गहरी नींद में सो रहे हैं। ही इज स्नोरिंग, स्नोरिंग मीन्स खराटे ले रहे हैं, SNORING। ही इज स्नोरिंग, वो खराटे ले रहे हैं, ठीक है। तो अंत में उसे ये पता चल गया कि ये आवाज़ें किसकी थी, ठीक है। अब आपका क्वेश्चन आंसर है फर्स्ट में, ठीक है, कि टिक द करेक्ट आंसर इन द ब्रैकेट्स ना। जो करेक्ट आंसर है ब्रैकेट्स में, यानी ब्रैकेट्स के अंदर जो दिए गए करेक्ट आंसर है उस पर टिक लगाइए। तो ट्वीट ट्वीट सेज द बर्ड या फिश, कौन सा किया था, बस ट्वीट ट्वीट बर्ड किया था, तो बर्ड पे राइट मार्कर करेक्ट मार्कर टिक लगा देंगे। देखिए ना जैसे दिया हुआ है टिक द मार्क, तो इसमें राइट का मार्क जो है वो लगा देंगे बर्ड के ऊपर। वुफ वुफ सेज द डॉग, बा सेज द sheep, है ना। तो टेल योर टीचर द आंसर, हु इज बार्किंग, तो द डॉग इज बार्किंग। कौन कर रहा था बार्किंग, तो कौन भौंक रहा था, तो द डॉग इज बार्किंग, यानी कुत्ता भौंक रहा था। सेकंड क्वेश्चन क्या है, इज द काउ मेकिंग द बा साउंड, क्या गाय बाव साउंड निकाल रही थी। नो इट इज sheep that make ba sound, that are making ba sound, it is ships that are making ba sound, यानी ये शिप थे जो बा साउंड निकाल रहे हैं। हु इज asleep, हु इज asleep, कौन जोर से, कौन गहरी नींद में सोया हुआ था, तो हर फादर इज asleep, ठीक है, हर फादर इज asleep, ठीक है, यानी उसके फादर ही सोए हुए थे काफी तेज से, यानी काफी गहरी नींद, ठीक है। अब आपको पढ़ना है स्ट्रक्चर कॉमन नाउन, इट इज नॉट द फिश इट इज द बर्ड। देखो कॉमन नाउन है ना, फिश और बर्ड क्या है, कॉमन नाउन है, यानी सारे चिड़िया को हम बर्ड बोल सकते हैं, इसलिए बर्ड क्या है, कॉमन नाउन है। जब आप ग्रामर पढ़ोगे तो ग्रामर में आपको पढ़ाया जाएगा कि कॉमन नाउन किसे कहते हैं, प्रॉपर नाउन किसे कहते हैं। आपका नाम है ना जो भी है, तो आपके नाउन क्या होगी, प्रॉपर नाउन। लेकिन अगर मैन हम बोलते हैं तो मैन तो हम खुद को भी बोल सकते हैं, दूसरे टीचर को भी बोल सकते हैं, दूसरे सर लोग जो है उनको भी बोल सकते हैं, तो मैन हो गया कॉमन नाउन। लेकिन अविनाश क्या हो गया, अविनाश हो गया प्रॉपर नाउन, ठीक है। द वर्ड्स इन ब्लू आर कॉल्ड नाउन्स। अब यहाँ दिया गया है जो आपको ऊपर ब्लू कलर के जो दिए हुए हैं वर्ड्स, वर्ड्स जो भी ब्लू कलर में है वो आपके नाउन्स हैं, ठीक है। अ नाउन इज द नेम ऑफ अ पर्सन प्लेस एनिमल और थिंग। और नाउन होता क्या है, तो किसी वस्तु, किसी व्यक्ति या किसी वस्तु, व्यक्ति, जानवर या किसी चीज के नाम को क्या कहते हैं, हम नाउन कहते हैं। हाउ आर मोर नाउन्स, हियर आर मोर नाउन्स। और यहाँ आपने देखा बहुत सारे नाउन्स है, कौन कौन भाई, बॉय है, शीप है, वुमेन है, हाउस है, टेबल है, पेंसिल है, ये सारे जो पिक्चर में देख रहे हैं सभी के सभी क्या नाउन है। अब पढ़ते हैं थर्ड क्वेश्चन की ओर। चूज द करेक्ट नाउन्स फ्रॉम द ब्रैकेट्स एंड कंप्लीट द सेंटेंसेस। कह रहा है कि इनमें से करेक्ट नाउन्स चूज कीजिए ब्रैकेट से और सेंटेंस को कंप्लीट कीजिए। क्या कैट को बार्क करते थे, कभी देखे हो कैट को बार्किंग करते हुए, नहीं ना। तो कौन बार्क करता है, तो द डॉग इज बार्किंग। तो दोनों ऑप्शन में कैट और डॉग दिया हुआ है तो डॉग होगा, द डॉग इज बार्किंग फर्स्ट क्वेश्चन में। सेकंड है आई लाइक टू ईट डैश, डैश मीन्स कुछ नहीं वहाँ दिया हुआ है, वहाँ हमें फिल करना है, ठीक है। तो आई लाइक टू ईट क्या, फ्लावर्स खाते हो क्या, फूल नहीं खाते हो, क्या खाते हो, स्वीट स्वीट फ्रूट्स, ओके, मीठे मीठे फल खाते हैं हम लोग। तो आई लाइक टू ईट फ्रूट्स, यहाँ पे फ्रूट्स होगा। थर्ड क्वेश्चन में क्या है, प्लीज शट द डैश, यानी अब फैन को बंद करते हो क्या, ठीक है। फैन को ऑफ किया जाता है, बंद नहीं किया जाता है, ठीक है। बंद हम दरवाजे करते हैं, शट मीन्स यहाँ बंद करना किसी चीज़ को, तो प्लीज शट द डोर्स, दरवाजे को बंद करना है। इट इज़ द नाइट, द मून इज, द डैश इज अप इन द स्काई। नाइट में आप क्या देखते हो, सन देखते हो या मून देखते हो, ऑब्वियस है मून देखते हैं हम लोग, है ना।
तो इट इज़ नाइट, अब रात हो गई है ना, अब रात की समय हो चुकी है। और हम क्या देख रहे हैं, हम देख रहे हैं कि ऊपर मून है, स्काई में हमें मून दिख रहा है। द मून इज अप इन द स्काई, मून कहाँ है, तो आकाश में, ऊपर में आकाश में मुझे मून दिख रहा है, ठीक है। इट इज नाइट, द मून इज अप इन द स्काई, अब रात हो चुकी है और मून कहाँ है, तो ऊपर आकाश में है, दिख रहा है। अब लिसनिंग आ रहा है, वाइल लिसनिंग टास्क, ठीक है। अब भाई देखते हैं इसमें क्या बोल रहा है, हेडफोन का सिंबल दिए हुए लिसनिंग करके। लिसन टू द नेम्स ऑफ सम एनिमल्स, राइट द करेक्ट नंबर इन दिस बॉक्सेस, ठीक है। लिसन टू द नेम्स ऑफ सम एनिमल्स, राइट द करेक्ट नंबर इन दिस बॉक्सेस। आप देख रहे हो ना कि बहुत सारा आपको पिक्चर दिया हुआ है वहाँ पे, तो आपको उसके नाम लिखना है, ठीक है। ठीक, वहाँ पे एनिमल्स दिख रहे हैं। पहला है हॉर्स, जो हॉर्स है जो दिख रहा है आपको। फिर डियर दिख रहा है आपको। थर्ड में स्नैक दिख रहा है, ऊपर पेड़ के ऊपर से ब्रांच में लटका हुआ है। और लास्ट में टाइगर, तो आप जानते ही होंगे, तो टाइगर भी दिख रहा है ना। अब लास्ट क्वेश्चन है इस चैप्टर का, राइटिंग। मैच द पार्ट्स टू मेक कंप्लीट सेंटेंसेस, राइट द सेंटेंस इन योर नोटबुक। आपको क्या करना है, सबसे पहले तो पार्ट्स को मैच करना है, ठीक है। क्या करना है, पार्ट्स को मैच करना है, जो दिया हुआ है ना, ए करके एक 5 वर्ड्स इधर दिया हुआ है, 5 वर्ड्स दूसरे, एक कॉलम में 5 वर्ड्स दिया हुआ है। पहले कॉलम में क्या क्या है, डंकी, लायन, बी, गोट, स्नैक। सेकेंड कॉलम में क्या है, रोर्स, हिसेस, ब्रेज, बजेस, ब्लिट्स। आपको क्या करना है, हमें पार्ट्स को मैच करवाना है, दो दो, फर्स्ट कॉलम को सेकंड कॉलम से। और उस पे आपको क्या करना है, फिर आपके उसके भी सबसे फर्स्ट नहीं, सेकंड कॉलम में दिया हुआ है डंकी वाला, डंकी की जो भी पढ़ा मैंने। थर्ड में रोर्स, और फर्स्ट में ए दिया हुआ है, कैपिटल ए। तो आप जब फर्स्ट सेकंड और थर्ड को मैच करेंगे, तो बोला कि सेकंड और थर्ड को मैच करने के बाद आप फर्स्ट का भी यूज करके उससे एक सेंटेंस बनाइए, ठीक है। और उसको नोटबुक में लिखिए। तो देखिए, तो डंकी क्या करता है, तो डंकी करता है, आई थिंक डंकी ब्लिट्स करता है, ठीक है। जस्ट ए मिनट, नहीं, अब मैं बताता हूँ एक बार फिर से। देखिए, फर्स्ट में कॉलम में ए है, सेकंड कॉलम में आप देखा है वो सारा चीज़ दिया हुआ है, डंकी से लायन, बी, गोट, स्नैक। थर्ड में रोअर्स, हिसेस, ब्रेज, बजेस, ब्लिट्स, ठीक है। तो इसमें पहला में क्या है, डंकी क्या करता है, डंकी ब्रेज, डंकी क्या करता है, ब्रेज साउंड प्रोड्यूस करता है। मतलब ब्रेज मतलब कह सकते हैं ढेचू ढेचू जो करता है ना डंकी, डंकी को गधा भी बोलते हैं, खच्चर भी बोलते हैं, ठीक है। ढेचू ढेचू या चींक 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 सुनते होगे आवाज़ कभी कभी, उसी को क्या कहते हैं, ब्रेज साउंड कहते हैं, ठीक है। फिर अ लायन रोअर्स, रोअर्स मतलब गर्जना होता है, ठीक है। यानी सिंह गरजता है ना, दहाड़ता है, उसी को क्या यानी दहाड़ना या गर्जन को ही रोअर्स कहते हैं, ठीक है। द लायन रोअर्स, ठीक है। सेंटेंस भी बन गया, लायन रोअर्स। अब उसके साथ हम ए लगा दिए, तो ए लायन रोअर्स, ठीक है, अ लायन रोअर्स। बी क्या कहता है, बी मतलब मक्खी, मधुमक्खी जो कहो। बी बजेस, बजेस मतलब भिन, देखते हो ना कहीं कान में मॉस्किटो भी आता था, एक बी टाइप, बी वो बजेस साउंड करता है, ठीक है। वैसा ही साउंड बी मधुमक्खी भी करता है, भिन। और ये साउंड कहाँ से प्रोड्यूस होता है, तो उसके विंग्स से, यानी पंख से। पंख इतना उसका स्पीड में ऊपर नीचे होता है कि वो बजिंग साउंड प्रोड्यूस करता है। तो सेंटेंस क्या बनेगा इससे, अभी बजेस, ठीक है। और गोट आ गया, गोट क्या करता है, ब्लिट्स करता है, मिमी आता है ना, मैं, ठीक है। तो वही इसी को ब्लिट्स साउंड करते हैं। तो अब सेंटेंस क्या, गॉट ब्लिट्स, और इसे सेंटेंस बनाना है तो अ गॉट ब्लिट्स, यानी एक बकरी क्या करता है, मिमी आता है। और स्नैक क्या करता है, टीवी में देखते होगे ना, सांप सांप का सीन आता है तो स्नैक हिसेस, यानी हिस साउंड प्रोड्यूस करता है। अब सेंटेंस बन गया, स्नैक हिसेस, ठीक है। ओके तो बच्चों, तो आज आपका ये फर्स्ट चैप्टर यहीं एंड होता है। और क्वेश्चन आंसर जो है मैंने बताया है, आप उसको कर लेना अच्छे से, ओके, ठीक है बच्चों। और लास्ट में मैं सारे क्वेश्चन का, है ना, आंसर दे दूंगा, पेज नंबर दे दूंगा, ठीक है। और उसका सिर्फ क्या कर दूंगा, ऑप्शन दे करके सिर्फ आंसर लिख दूंगा, आप लोग लास्ट में देख लेना, ठीक है, कि कौन कौन से क्वेश्चन का कौन सा आंसर है। और फिर फेयर करके मेरे व्हाट्सएप नंबर 9199937589, फिर से सुन लो, 9199937589 पे सेंड कर दोगे। तो बाय बाय बच्चों, टेक केयर, बाय, लव यू ऑल।